فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. مسائل خواتین کورس کی کلاس میں ہماری بات چل رہی تھی نجاستوں کے بیان کے بارے میں کہ کون سی چیز ناپاک ہے اور کون سی چیز پاک ہے، اور ناپاک ہے تو پھر پاک کرنے کا طریقہ کار کیا ہے. اپلا، سوکھا ہوا گوبر، یہ عموماً گاؤں کے اندر ہوتا ہے. اپلے یعنی گائے بھینس کا سوکھا ہوا گوبر جلا کر کھانا پکانا جائز ہے. اپلے یعنی گائے بھینس کے سوکھے ہوئے گوبر کا دھواں روٹی میں لگا، جس طرح عموماً ہو جاتا ہے، تو روٹی ناپاک نہیں ہوگی. اپلے کی راکھ پاک ہے، اور اگر راکھ ہونے سے قبل بجھ گیا، مطلب راکھ نہیں ہوا اور وہ بجھ گیا، تو ناپاک ہے. مطلب جو برتن وغیرہ مانجتی ہیں عورتیں، وہ راکھ سے وہ ذرا احتیاط کر لیا کریں کہ اچھی طریقے سے اگر راکھ بن چکی ہے تو پھر وہ پاک ہو چکی، اس سے برتن وغیرہ صاف کرنا جائز. تنور یا توے پر، تنور یا توے پر ناپاک پانی کا چینٹا ڈالا اور پھر اس کو جب آنچ دی اس کی تری جاتی رہی، اب جو روٹی لگائی گئی وہ پاک ہے. لیکن یاد رکھیے، کسی بھی پاک چیز کو بلا وجہ پاک ناپاک کرنا یہ ناجائز ہے. اچھا، نجاست اگر گاڑی ہو، جسے نجاست مرئیہ کہتے ہیں، جیسے پخانا، گوبر، خون، تو دھونے میں گنتی کی کوئی شرط نہیں ہے، بلکہ اس کو دور کرنا ضروری ہے. اگر ایک بار بنی وہ نجاست جو نظر آتی ہے، اگر ایک بار دھونے سے دور ہو جائے تو ایک ہی مرتبہ دھونے سے پاک ہو جائے گا، اور اگر چار پانچ مرتبہ دھونے سے وہ نجاست دور ہو تو چار پانچ مرتبہ دھونا پڑے گا. ہاں، اگر تین مرتبہ سے کم میں نجاست دور ہو جاتی ہے تو تین بار پورا کر لینا مستحب ہے، یہ اچھی بات. اگر نجاست دور ہو گئی مگر اس کا کچھ اثر رنگ یا بو باقی ہے تو اسے بھی زائل کرنا لازم ہے. ہاں، اگر اس کا اثر بدقت یعنی دشواری سے جائے تو اثر دور کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بعض وقت یہ ہوتا ہے کہ دھو کے اپنی پوری کوشش اور پوری طاقت لگائی جاتی ہے، پھر بھی اس کی رنگت باقی رہ جاتی ہے، تو ایسی صورت میں کپڑا یا وہ چیز جو ہے وہ پاک ہو جائے. صابن یا گرم پانی یا کسی کیمیکل سے دھونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر نجاست رقیق، یہ تو دلدار یعنی وہ نجاست جو نظر آتی ہے، جیسے پخانا، گوبر وغیرہ، خون کی بات ہوئی، اب وہ نجاست جو رقیق ہے یعنی پتلی جیسے پیشاب وغیرہ، تو تین مرتبہ دھونے اور تینوں مرتبہ اس کو پوری طاقت سے نچوڑنے سے پاک ہوگا. اور نچوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص اپنی طاقت بھر اس طرح نچوڑے کہ اگر پھر نچوڑے تو اس سے ایک قطرہ بھی نہ ٹپکے. تو ایسی صورت میں تین مرتبہ جب نچوڑے گا تو کپڑا پاک ہو جائے گا. اچھا، پہلی اور دوسری مرتبہ اس طرح کپڑا پاک کرتے ہوئے نچوڑنے کے بعد ہاتھ پاک کر لینا بہتر ہے، اور تیسری بار نچوڑنے سے کپڑا بھی پاک ہو گیا اور ہاتھ بھی پاک ہو گیا، اور جو کپڑے میں اتنی تری رہ گئی ہو کہ نچوڑنے سے ایک آدھ بوند ٹپکے گی تو کپڑا اور دونوں ہاتھ اب ابھی تک ناپاک ہیں. یعنی اچھے طریقے سے تیسری مرتبہ نچوڑ لیا تو کپڑا بھی پاک ہو گیا، ہاتھ بھی پاک ہو گیا، لیکن اگر تری باقی ہے کہ نچوڑے گا تو اور نچڑے گا، تو وہ بھی نہ ہاتھ پاک ہوئے ہیں نہ ہی کپڑا پاک ہوئے. اچھا، کپڑے کو تین مرتبہ دھویا اور ہر مرتبہ اچھی طریقے سے نچوڑ لیا، اب نچوڑنے سے
पानी नहीं टपकता, एक कतरा भी नहीं टपका, लेकिन उसको लटकाया। अब लटकाया, थोड़ी देर बाद जाके देखा कि पानी के कतरे जो है वो जमीन पर गिर रहे हैं, तो ये पानी पाक है। और अगर अच्छी तरह नहीं निचोड़ा था तो जो ये गिरने वाला पानी है ये नापाक होगा। अच्छा, इस हवाले से एक और आसान तरीका कार यह है, फतावा अमजदिया जिल्द नंबर 1 सफर नंबर 35 में यह है कि तीन मरतबा धोने और निचोड़ने का हुक्म उस वक्त है जब थोड़े पानी में धोया। अगर दा दरदा यानी बड़े हौज या इससे भी ऊपर चले जाए, नहर के अंदर, नदी के अंदर, समुंदर के अंदर धोया, या हमारे यहाँ जिस तरह नल लगे होते हैं पाइप या लोटे वगैरह के जरिए धोया और बहुत सा पानी उस पर बहाया या बहते पानी में उसको धोया, तो निचोड़ने की शर्त नहीं है। उस सूरत में फिर यह है, फुकहा फरमाते हैं दरी या टाट या कोई नापाक कपड़ा बहते पानी में रात भर पड़ा रहने दें, पाक हो जाएगा। और असल इस मामले में यह है कि जितनी देर में यह जन्ने गालिब हो जाए कि पानी नजासत को बहा ले गया तो कपड़ा पाक हो गया, कि बहते पानी से पाक करने में निचोड़ना शर्त नहीं। इसी तरह नल के नीचे अगर मौजूद है तो, या दूसरा लोटे वगैरह से पानी डाल रहे हैं, पाइप से पानी डाल रहे हैं, तो ऐसी सूरत में उसको हर बार निचोड़ना जरूरी नहीं, बल्कि इस तरह पानी डालते रहें कि यकीन हो जाए, मतलब जन्ने गालिब हो जाए कि अब नजासत धुल गई होगी, ठीक है, तो वो कपड़ा पाक हो जाएगा। इस तरह बाल्टी अगर कपड़े धोने की मशीन में पाक कपड़ों को एक साथ डाला है कि कपड़ा पानी के अंदर है तो सारे कपड़े नापाक हो जाएंगे, मतलब कुछ नापाक है और कुछ पाक है, दोनों कपड़े डाल दिए बाल्टी के अंदर, ऊपर से पानी डाल दिया है, तो ये याद रखो कि सारे कपड़े एक मरतबा नापाक हो जाएंगे। अगरचे बाद में धोने से उनको पाक करने से पाक तो हो जाएंगे, लेकिन बिला जरूरत पाक शय को नापाक करना नाजायजो गुना है। और जिस्मो लिबास बिला जरूरत शरिया नापाक करना यह हराम है। और आसान तरीन हल इस कपड़ों को पाक करने का यह है कि कपड़ा बाल्टी में या टब वगैरह में नापाक कपड़े जो हैं वो रख दिए जाएं और फिर ऊपर से किसी छड़ी से या किसी और चीज़ से उसको दबाया जाए और पानी एक साइड पे नल खोल दिया जाए और वो बाल्टी भर जाए और पानी फिर किनारों से बहता चला जाए, मतलब वो बाल्टी के से पानी बाहर निकलना शुरू हो जाए और इतनी देर लगे कि बंदे को यकीन हो जाए। यकीन माना जन्ने गालिब है, यकीन इसलिए बोल रहा हूँ ताकि जन्ने गालिब का माना बाद का जहन में नहीं होता, तो पूरे तरीके से बंदे को पता चल जाए कि नजासत बह गई होगी, तो जहाँ जहाँ से वो पानी गुजर गया है, ठीक है, वो कपड़ा भी पाक हो जाएगा और अगर चारों ओर से वो टब के पानी बहा है तो वो किनारे भी पाक हो जाएंगे और छड़ी का जितना किनारा उसके अंदर था वो भी पाक हो जाएगा, दोबारा उसको पाक करने की ज़रूरत नहीं। वॉशिंग मशीन में डालते हैं तो उसका तरीकाकार भी ये है कि आप इसका एक और आसान तरीका भी है, उसको साथ साथ मलते रहें और एक साइड पे पानी डालते रहें और दूसरी साइड से वॉशिंग मशीन का जो नल होता है, जो पानी बाहर निकालने के लिए बटन होता है, उसको आप ओपन कर दें ताकि वो पानी बाहर निकलता रहे, तो ये बहते पानी के हुक्म में एक तरह से हो जाएगा। तो नजासत का जब जन्ने गालिब हो गया कि नजासत चली गई तो कपड़े पाक हो जाएंगे। और बेहतरीन तरीका यह है कि आप नल के नीचे उसको कपड़े को रखें और इस दौरान जब कपड़े को आप पाक कर रहे हो तो अपने कपड़ों का ख्याल रखें कि अगर वो छींटे आपके कपड़ों पे लगे तो आपके कपड़े भी नापाक हो जाएंगे, जहां लगेंगे वो जगह भी नापाक हो जाएगी। हाँ, जब पाक हो जाए तो उसके बाद उसके अंदर जो पानी के कतरे होंगे उसका कोई हर्ज नहीं। अब ये तो हो गई कि जिसको हम निचोड़ सकते हैं, ये इतना छोटा है कि उसको पानी के अंदर डाला और पानी ऊपर डालते रहे। और इससे भी हटकर याद रखिएगा, जब वॉशिंग मशीन में सारे कपड़े डालने हो तो जो कपड़े नापाक हैं उनको अलहदा तौर पे पहले उतना धो लिया जाए या सारा धो लिया जाए, फिर वॉशिंग मशीन में डाले जाए, ये बेहतरीन तरीका है। अच्छा, अगर कारपेट वगैरह नापाक हो गया तो उसका क्या किया जाए? अच्छा, कारपेट अगर नापाक हो गया तो इसको एक बार धोकर लटका दें,
कि पानी टपकना मौकूफ़ हो जाए, फिर दोबारा धोएं, फिर लटका दें, फिर तीसरी मरतबा धोएं, और फिर जब पानी टपकना बंद हो जाए तो कारपेट वो पाक हो जाएगा। अब कारपेट अगर बहुत बड़ा है तो उतना हिस्सा काट के उसको पाक करना पड़ेगा, वगरना ऊपर पानी थोड़ा सा लगा के, बाज यूं भी करते हैं थोड़ा सा पानी लगा के तो वो कपड़ा सा मारते हैं कि जी अब ये कहीं पाक हो गया, इस तरह पाक नहीं होता। अच्छा, नापाक मेहंदी, मेहंदी के अंदर कोई ऐसी चीज़ डाली थी जो नापाक थी, अब मेहंदी लगा ली है तो कपड़े या हाथ में नजिस रंग लग गया या नापाक मेहंदी लगाई है तो इतनी मरतबा धोएं कि साफ पानी गिरने लगे, मतलब अच्छे तरीके से अब आपने धो लिया, रंगत बाकी है लेकिन आपको यकीन हो गया कि जो नजासत वगैरह लगी थी वो सारी की सारी उतर गई है, तो रंगत होने के बावजूद हाथ भी पाक हो जाएगा और वो कपड़ा भी पाक हो जाएगा। इस तरह बाद का नापाक तेल वगैरह लग जाता है तो वो कपड़ा भी तीन मरतबा धो लेने से पाक हो जाएगा, अगरचे तेल की चिकनाई मौजूद हो, चिकनाई दूर करना ज़रूरी नहीं है। अच्छा, ये बाज़ का घरों में कपड़े जब धोते हैं तो मनी अगर कपड़ों को लगी हो तो इसमें दो सूरतें होती हैं, या तो इतनी रकीक होती है कि वो कपड़ों में जज़्ब हो जाती है, या वो इतनी गाढ़ी होती है कि नज़र आ रही होती है। अगर नज़र आ रही हो, गाढ़ी हो, तो उसको रगड़ कर ही पाक किया जा सकता है, ठीक है। और अगर जज़्ब हो चुके तो फिर धोना ही पड़ेगा, जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया। रुई पाक करने का तरीका कार क्या है? अगर रुई जिस तरह गद्दे होते हैं, अगर गद्दे ना पाक हो गए तो इसका अगर इतना हिस्सा नापाक है जिस कदर धुनने से उड़ जाने का गुमाने सही हो तो धुनने से रुई पाक हो जाएगी। मिसाल थोड़ी है तो धोनी पड़ेगी, और अगर ज़्यादा है या मालूम ही नहीं है कि कितनी रुई है तो उस सूरत में यह है कि फिर उसको ये धुनाया जाए। अब धुनना क्या होता है, ये पेंजे में से गुजारते हैं इसको तो फिर रुई पाक हो जाएगी। बर्तन पाक करने का तरीकाकार क्या है? अगर ऐसी चीज़ हो जिसमें नजासत जज़्ब नहीं होती, जैसे चीनी के बर्तन या मिट्टी का पुराना इस्तेमाली चिकना बर्तन, ये बाज मिट्टी के बर्तन ऐसे होते हैं जिसमें चिकनाहट की तय होती है ऊपर, ठीक है, मतलब उसको रोग नहीं होता वो, तो उसके अंदर वो चीज़ कोई जज़्ब नहीं होती, तो इसे फकत तीन बार धो लेना काफ़ी है। अब ये ज़रूरत नहीं है कि पहले तीन बार उसको एक बार धो, पहले पानी टपकना बंद हो जाए या खुश्क हो जाए, ऐसा ज़रूरी नहीं, या निचोड़ना नुचड़ेगा तो वो है ही नहीं। आज छुरी चाकू वगैरह अगर नापाक हो जाए तो इसका तरीकाकार ये है कि इसको अच्छी तरीके से पूंछ लेने से वो पाक हो जाएगा। हमारे यहाँ धोने का भी रिवाज है, धो लें तब भी वो पाक हो गए, या ज़मीन पर, पाक ज़मीन पर रगड़ ली तो नजासत वगैरह दूर हो गई, सारी मतलब असर वगैरह ज़ायल हो गए तो फिर भी वो पाक हो गई, लेकिन धोना सबसे बेहतर है। काफिरों के इस्तेमाल शुदा स्वेटर जो वगैरह आते हैं, जिस तरह मिसाल के तौर पर लोंडा बाज़ार जो होता है उसमें जाके लेके आते हैं, तो कुफार के ममालिक से दरामद किए हुए इस्तेमाल शुदा स्वेटर, जुराबें, कालीन और दीगर पुराने कपड़े जब तक उन पर नजासत का असर जाहिर ना हो उनको पाक ही समझा जाएगा, बगैर धोए नमाज वगैरह में इस्तेमाल करने में हर्ज नहीं है, अलबत्ता पाक कर लेना मुस्तहब है। इस तरह बेनमाजी के जो कपड़े हैं उनको भी बेहतर यह है कि अच्छे तरीके से पाक कर लिया। होता है ना कि बाज़ बंदे कहते हैं जी अब पता नहीं वो एहतियात करता है पाकी पलीदी की नहीं करता, तो बहरहाल जब तक असरात जाहिर ना हो उस वक्त तक किसी पर बदगुमानी इस तरह करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, उसको पाक कर लिया जाए तो ये अच्छी बात है। तो ये वो चंद बातें थीं जो पाकी नापाकी के हवाले से, जो बाकी रह जाएंगी या दीगर मसाइल वो इंशाल्लाह।